जर्नलिस्ट हैं उनको भी सलाम। देखिए मैंने अभी बंसल साहब की सारी बात सुनी है और मैं हैरान हूँ कि कई बातें उन्होंने कही जो बिल्कुल मेरी तो समझ से बाहर। जैसे उन्होंने कहा कि जी पंजाब में गोली चली, एबटाबाद में गोली चली। कौन सी गोलियां चली हैं, कहाँ चली हैं, कोई खबर का हवाला दीजिए। आप चले, आप इसमें एबटाबाद छोड़ दें, पंजाब छोड़ दें, बलूचिस्तान में कल ईद के दिन गोली नहीं चली, ये सब कोई आप नेट पे ऑपरेशन देख नहीं हुआ, सकते हैं, कोई मैं आपको अटैक नहीं हुआ, स्क्रीनशॉट भेज देता टीटीपी हूँ। ने केपीके में कोई अटैक नहीं किया। ये सारी सूरत आपके सामने है। आप भले हमारे मीडिया को ना सुने, इंटरनेशनल मीडिया को कर लें फॉलो। इन इलाकों में ईद के दिन कहीं कोई घटना नहीं हुई है। और एक और बात आपने कहा कि जी वहां पे ईद नहीं मनाएगी, तो ईद बिल्कुल वहां पे सेलिब्रेट की गई है। इसको ऐसा मत ले कि वहां पे ईद सेलिब्रेट नहीं की गई है, अक्रॉस द कंट्री। कल और उसका सबसे बड़ा सबूत क्या है कि मुकम्मल अमन और अमान, एक भी, मैं दोबारा रिपीट करूं, घटना नहीं हुई कहीं भी। और इतना आसान नहीं था कि इतना अहम जो हमारा फेस्टिवल है उसमें इस तरह की कुछ भी चीज हो सकती थी, लेकिन कल ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो जावेद मैं हुसैन समझता हूँ जी, ये बड़े अफसोस की बात है कि आपके सामने कितने भी आंकड़े रख दिए जाएं, कितना भी डेटा आपके सामने रख दिया जाए, कितनी भी हकीकत आपके सामने रख दी जाए, आप उसको सिर्फ नकारेंगे, उसको स्वीकार बिल्कुल नहीं करेंगे। या फिर हो सकता है कि आप यहाँ बैठकर नकार रहे हैं लेकिन मन से उसको स्वीकार कर रहे हैं क्योंकि मजबूरी है कि हकीकत को जुबान पर नहीं ला सकते हैं। ये हो सकता है, वरना तो सजा मिल सकती है आपको। ये हो सकता है जावेद जी, क्योंकि हमेशा ही आप झुठला देते हैं तमाम आंकड़ों को। आप देखिए देखिए। खैबर पख्तूनख्वा में क्या हुआ। आपकी आर्मी पूरी तरीके से बिजनेसमैन जो बनकर बैठी है, वहां पर आतंकियों की सफाई के लिए अटैक किया, आम जनता जिसमें महिलाएं बच्चे शामिल थे उनको मार गिराया। आपकी आर्मी खुद आम देखिए लोगों की जान लेने पे तुली हुई है, अगर खैबर पख्तूनख्वा के लोगों अगर की। अब इसको भी नकार दीजिए आप, जबकि आपकी आर्मी जो है वो खुद मान रही है इस बात को। बात ये है कि अगर, तो सबसे पहले जो मेरी आपसे हमेशा रिक्वेस्ट होती है कि मुझे कम से कम 2 मिनट तो अनइंटरप्टेड दे, उसके बाद बेशक आप सवाल कर लें। मैं तो आपके सवालों के जवाब के लिए मतलब यहाँ पर हूँ, उसमें कोई शक नहीं है। चलिए लेकिन ठीक है। साथ में आपको, जी जी, साथ में उसमें ये भी कह रहा हूँ फिर सर, इसमें एक ही सांस में कहते हैं कि जी ये जो है ये पाकिस्तान से अलग हो जाएगा। मुतअद्दिद फोरम्स में मैं इसको कह चुका हूँ कि इसको 71 जो है, 71 उसके साथ कंपेयर बिल्कुल मत करें। कोई इनकी आपस में तुलना नहीं है, कोई कंपैरिजन नहीं है। और ये तो इंडिपेंडेंट जो जितने भी एनालिस्ट हैं वो भी इस बात को अच्छी तरह मानते हैं। अब आप ये कहेंगे कि हम जो भी आप फैक्ट उस तरह से दे रही होती है, मैं उसको एकदम उसको नहीं मानता, ऐसा भी नहीं। जब आप कहती हैं कि वहां पर इंसर्जेंसी है, वहां पे हालात खराब है, वहां पे अटैक्स हो रहे हैं, तो इस बात को हमने कभी झुटलाया नहीं है। हालात वहां पे गंभीर है, लेकिन मैं वही कहूंगा कि जब उसको सुधारने की कोशिश की जा रही है, इसकी सबसे जो एक अहम मिसाल है वो ईद का दिन था। और हमारे जो सीएम है वहाँ के मुकम्मल तौर पे एक्टिव हैं। वहाँ पे जितने भी लॉ इन्फोर्सिंग इदारे हैं मुकम्मल तौर पे एक्टिव हैं। और यही वजह, इतना आसान नहीं होता कि इतने बड़े फेस्टिवल पे अटैक करना बहुत आसान होता है, क्योंकि आपको ये आपके बेल में है कि ईद की नमाज होती है, गैदरिंग होती है और मोस्टली ओपन एयर होती है। और स्पेशली अगर ऐसे इलाकों में हो जहाँ इतनी इंसर्जेंसी चल रही हो, कोई भी खुदकुश वाला उनके अंदर जाके अपने आप को उड़ा सकता है, बड़ा आसान हो जाता है। तो कल ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो ये जो है, हालात आहिस्ता आहिस्ता बेहतर भी हो रहे हैं। मैं आपको एक आंकड़ा आपके साथ में यहाँ पे शेयर भी करूं कि मार्च का महीना खत्म हुआ है, तो मार्च के महीने में टोटल टीटीपी को आप उसमें मिक्स कर लें, उसमें आप बीएलए को मिक्स कर लें, 482 आतंकियों की मौत हुई। और उसके उसके जवाब में जो हमारी फोर्सेज हैं, 40 से ज्यादा जवान हमारे भी शहीद हुए। तो कहीं ना कहीं कुर्बानियां भी हैं, लेकिन आतंकवादियों की कमर भी आहिस्ता आहिस्ता टूट रही। ठीक है, ठीक है जावेद जी, आपको बखूबी सुना है, लेकिन